सुंदरबन जंगल में बहुत सारे पक्षी सब रहते थे। सुंदरबन जंगल बहुत ही प्यारा था और साथ साथ बहुत ज्यादा ही खूबसूरत जंगल था। उसी में एक टूनी नाम की चिड़िया भी रहती थी। अरे ओ भूरा, अरे ओ भूरा, मुझे मेरे किराए दो। कब से तुम रूम में रहते हो और किराए नहीं देते हो? बाहर निकलो तो जरा। तुम किराया क्यों नहीं देती हो? मैं कब से आती हूँ मांगने के लिए, तुम लेकिन हर बार कुछ न कुछ बहाना बनाकर किराया नहीं देती हो। आज मैं लेकर ही जाऊंगी। मुझे बहुत ज़रूरत है पैसे की, वरना मैं ये घर किसी दूसरे पक्षी को दे दूंगी। मुझे आज पैसे चाहिए तो चाहिए। तुम मुझे कहीं से भी लाके दो, वरना मैं ये रूम खाली करवा दूंगी तुमसे। टोनी बहन, कुछ दिनों की मुझे मोहलत दे दो। अभी तो मेरे पास फिलहाल पैसे नहीं है। मेरे पास पैसे हो जाएंगे तो मैं तुम्हें खुद ही ले जा करके दे दूंगा। अभी तो तुम देख ही रही हो जंगल में कितनी बुरी हाल चल रही है। बारिश का मौसम आ गया है और मुझे कहीं से भी पैसे नहीं हो रहे हैं। क्या तुम मेरी इतनी सी भी मदद नहीं कर सकती? कुछ दिनों बाद मैं तुम्हारे सारे पैसे लौटा दूंगा जा करके तुम्हारे घर पे। उसे जंगल में मीनू मौसी और उसका पति भी रहा करता था। दोनों बड़े मौज मस्ती से रहते थे। आज तो हद ही हो गई। आज मैं टोनी चिड़िया के घर गई थी, मैं उसके पैसे लौटाने के लिए, लेकिन वो मुझे बोली कि मुझे तो सारे पैसे ला करके दो। मुझे तो लग रहा है कि टोनी चिड़िया का मकान खाली करना पड़ेगा, क्योंकि टोनी चिड़िया तो बिल्कुल भी पैसे नहीं छोड़ती है और हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं रहते जो हम दोनों मिलकर के हर महीने उसे दे सके। मुझे ऐसा लगता है कि उसका रूम खाली करके किसी दूसरे जंगल में हमें चले जाना चाहिए, क्योंकि टूनी चिड़िया तो नहीं छोड़ती। हाँ, तुम ठीक बोल रही हो। हमें तो दूसरे ही जंगल जाना चाहिए, क्योंकि टोनी चिड़िया तो सही में पैसे नहीं छोड़ती है और उसे हमेशा टाइम पे ही ले जा करके देना पड़ता है। इससे तो कहीं अच्छा है कि हम दोनों दूसरे जंगल चले जाए और दूसरे जंगल जा करके अपनी ज़िंदगी गुजारे। मुझे भी अब तो ऐसा ही लग रहा है। टूनी चिड़िया जंगल में उड़ती उड़ती अपने घर की तरफ जाती है। टूनी चिड़िया के पास उस जंगल में बहुत सारे घर थे जो टूनी चिड़िया ने किराए पे लगा दिए थे। और टूनी बहन, तुम कैसी हो? तुम ठीक तो हो? मैं तुम्हें ही ढूंढ रहा था। मुझे किसी पक्षी ने बताया कि टूनी चिड़िया का रूम किराए पे मिलता है। क्या सच में ऐसा है? अगर ऐसा है तो क्या तुम मुझे अपना रूम किराए पे दोगी कुछ दिनों के लिए? मैं ये जंगल में एक डॉक्टर हूँ और मुझे रहने के लिए एक छोटा सा कमरा चाहिए, जो मैं अपने छोटे से कमरे में अपना रात गुजार सकूँ, क्योंकि मैं तो दिन में बाहर रहता हूँ और मैं बस रात में ही घर आता हूँ। क्या तुम मुझे रहने के लिए कुछ दिनों के लिए एक रूम अपना दोगी? अगर दोगी तो बहुत बड़ी मेहरबानी होगी तुम्हारी। अगर पैसा चाहिए तो मैं वो भी दूंगा। देखो डॉक्टर, मैं तो तुम्हें रूम देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। रूम तो मैं तुम्हें जरूर दूंगी, लेकिन मुझे हर महीने किराया चाहिए, क्योंकि मैं बिना किराए के रूम किसी भी पक्षी को नहीं देती। मैं जितने भी रूम लगाती हूँ मुझे वो सबसे पैसे आते हैं, तभी मैं किसी भी पक्षी को रूम देती हूँ। तुम ये गलतफहमी में मत रहना कि बिना पैसे के मैं तुम्हें रूम दे दूंगी। तुम्हें ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत तो पैसे देने ही पड़ेंगे, तब जाके मैं तुम्हें रूम दूंगी, वरना नहीं दूंगी। भूरा पक्षी जंगल में टेंशन में जाकर के बैठा हुआ था, क्योंकि भूरा की कंडीशन कुछ दिनों से जंगल में अच्छी नहीं चल रही थी। इसीलिए भूरा चिड़िया जाकर के सोचता है कि मैं टोनी चिड़िया के पैसे कहाँ से ला करके दूंगा। वो ये सोच फिक्र में जंगल में जाकर के बैठा रहता है। भूरा चिड़िया बहुत ज़्यादा ही गरीब था। उसके पास इतना पैसा था वो खा पी करके अपनी ज़िंदगी गुजारता था। उसके पास ज़्यादा पैसे नहीं थे भूरा चिड़िया के पास।
पता नहीं मैं टूनी चिड़िया के पैसे कहाँ से ला करके दूंगा। अभी तो मेरे पास फ़िलहाल कुछ भी पैसे नहीं है। कुछ दिनों बाद सोच रहा हूँ कि थोड़ा बहुत कमा करके टूनी चिड़िया को पैसे दे के टूनी चिड़िया का रूम खाली कर दूंगा, क्योंकि टूनी चिड़िया के घर में तो रहने का बिल्कुल भी नहीं है। टूनी चिड़िया तो हर वक्त सवार रहती है पैसे के लिए, इसीलिए मुझे मन हो रहा है कि मैं टूनी चिड़िया का घर को खाली करके कहीं और चला जाऊँ। इसी में मेरी भलाई है। अरे ओ भूरे, अरे ओ भूरे, जरा बाहर तो निकलो। कहाँ छुप गए हो जाकर के? मुझे मेरे पैसे चाहिए। आज मैं ले जाकर ही पैसे दम लूँगी, वरना मैं यहाँ से नहीं हिलने वाली हूँ। मुझे किसी भी तरीके से आज मेरे पैसे चाहिए। तुम मुझे बहुत दिनों से टाल रहे हो, लेकिन मैं आज नहीं जाऊँगी घर। मैं आज पैसे लेकर ही जाऊँगी, चाहे तुम कुछ भी कर लो। मुझे मेरे पैसे कहीं से भी ला करके दो, वरना अच्छा नहीं होगा। मैं तुम्हारा सारा सामान बाहर निकाल करके फेंक दूंगी, फिर तुम मुझे मत बोलना। मैं ऐसा ही करने वाली हूँ। तुम्हारा बहुत ज़्यादा ही हो रहा है। अब मुझे गुस्सा आ रहा है। अब मैं जाकर के अंदर सारा सामान तोड़ ही दूंगी, वरना तुम जल्दी से बाहर निकल आओ। कितना बड़ा बेशर्म है ये तो बाहर ही नहीं निकल रहा है। लगता है कि मुझे ही घर के अंदर जाना पड़ेगा और मुझे भूरा चिड़िया का सारा सामान बाहर फेंकना पड़ेगा, तब जा कर के इसकी अकल ठिकाने आएगी, वरना ये तो मानने को ही तैयार नहीं है। मेरा घर है और नहीं निकल रहा है। टूनी चिड़िया थक हार करके चुप हो जाती है, क्योंकि भूरा चिड़िया वहाँ नहीं था। भूरा चिड़िया रूम से खाली कर करके वो दूसरे जंगल जा चुका था। इससे टूनी चिड़िया और नाराज हो जाती है।